रोहित भाई सुबह सुबह अपने ट्रैक्टर से खेत में रोटावेटर चला रहे थे। तभी एक स्वराज ट्रैक्टर वाला रोहित भाई के पास आता है और रोहित भाई से कहता है कि अरे भाई, मेरा ट्रैक्टर ट्राली को ऊंचाई पर नहीं चढ़ा पा रहा है, तो आप अपने ट्रैक्टर को लेकर मेरे साथ चलो। तो रोहित भाई अपने ट्रैक्टर को लेकर पेट्रोल पंप पर आते हैं और अपने ट्रैक्टर की टंकी फुल करवा लेते हैं और अपने ट्रैक्टर को लेकर ट्राली के पास आ जाते हैं और ट्राली को अपने ट्रैक्टर में जोड़ लेते हैं। तो दोस्तों, उससे पहले नीशू भाई को चाहने वाले लाइक सब्सक्राइब करें और रोहित भाई अपने ट्रैक्टर से ट्राली को एक ही झटके में ऊंचाई पर चढ़ा देते हैं और स्वराज ट्रैक्टर वाला अपनी ट्राली को लेकर चला जाता है। सब्सक्राइब कर दो।